तो आज सुबह जब मैं अपने किचन गार्डन में टहलने के लिए गया हुआ था तो एक नन्ही सी बेहद ही खूबसूरत चिड़िया दिखी जो फूलों का रस बहुत ही शानदार तरीके से पी रही थी। जो बहुत ही सुकून भरा एहसास था मेरे लिए। लग रहा था मानो ये पौधे लगाने का बेहद ही खूबसूरत रिटर्न गिफ्ट मिला है मुझे। तो दोस्तों, आप भी ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे अपने आसपास में लगाएं। अगर आपके पास ज़मीन नहीं है तो छतों पर लगाएं। अगर छत नहीं है तो इंडोर प्लांट लगाएं। ये प्रकृति के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है।